मित्तल हॉस्पिटल का इलाका, पुष्कर रोड जाने वाला ये रोड पानी से लबालब। आना सागर का रिवर्स पानी रोड पे आ गया है, जबकि प्रशासन ने 10 फुट पानी रखा था लेवल, उसके बावजूद सुबह लगातार 5 बजे से लेके 3 घंटे लगातार एक ही बौछार पे बारिश हुई है, जिसका ये नज़ारा पूरा रोड चौराहे से पिछली बार से खूब ज़्यादा पानी है। ये देखिए आप, गाड़ियाँ डूबी हुई है सारी, चारों तरफ ये पानी का नज़ारा। बांडी नदी फुल नदी रोड पे बह रही है।